सभी लोग, और आज हम जाने वाले स्कैरी भाई। पहले हम देख लेते हैं कोई मतलब पपी वपी फ्री में मिल रहा। बाय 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 बाय। डरा रहा है। We have been locked by in the कार में नहीं बैठ सकते। क्यों नहीं बैठ पा रहा? नहीं बैठ ही नहीं पा रहे। चलो आगे चलते। ओए भाई यहाँ पे तो पार्कोर है। चलो हम तो वैसे भी पार्कोर प्रो। मैंने कुछ गलत, शायद मैं मुझसे कुछ गलत मुझसे नहीं कर रहा। भाई मैं कितना नूब हूँ। मैं गया। अरे यार वो बुला रहा था भाई को, हम भी उनके साथ। Pennywise तो नहीं है ना? आने पड़ेगा ना मेरी जान। यार कैसे रास्ते मैं खेल ही नहीं हूँ। ग्रेट गेम खेलने में पहुंच जाएंगे। हाँ फिर हम अपनी वीडियो मैंने आज से ही डाला। पहली बार खेल रहा हूँ।